अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, कैसे हैं सब। उम्मीद है सब ठीक होंगे। अल्लाह पाक सबको खुश रखे। तो दोस्तों, आज मैं आपको बताऊंगा किया ऑप्टिमा 2014 मॉडल का इंजन ऑयल और फिल्टर कैसे चेंज कर सकते हैं आप। तो दोस्तों, सबसे पहले आपने गाड़ी को गियर वाली साइड से उठा लेना है। ओके। उसके बाद आपने जिसमें ऑयल निकालना है उसको रखें नीचे। और इसका जो है बोल्ट ओपन करें। ये इसका 17 का बोल्ट लगा हुआ है नीचे, इसको ओपन करें। इसको ओपन करके ऑयल वगैरह निकाल लें आप। और ये जो है इसका फ़िल्टर लगा हुआ है कंप्रेसर के साथ। ये इसका फ़िल्टर नीचे से ही खुलेगा, इसका फ़िल्टर। जब ऑयल निकल जाए उसके बाद आपने फ़िल्टर ओपन कर लेना है। ऑयल निकल गया, अब इसका फ़िल्टर ओपन करते हैं, खोलते हैं इसका फ़िल्टर। जब आपने फ़िल्टर खोलना तो इसके नीचे भी कुछ रख लें ताकि ऑयल जो है वो ज़मीन पे ना गिरे। तो ये फ़िल्टर देख लें अब, मैंने खोल दिया इसका। अब नया फ़िल्टर लगाएं इसका। ये नया फ़िल्टर लगाएं इसका। और फिल्टर को बस आपने हाथ के साथ ही टाइट करना है इसको, और किसी चीज़ के साथ टाइट करने की ज़रूरत नहीं होती। इसको बस हाथ के साथ ही टाइट कर दें, बस बहुत है। या किसी कपड़े वगैरह के साथ पकड़ के एक बार कर दें टाइट। हाथ से भी कर देंगे तो कोई मसला नहीं है। फ़िल्टर टाइट कर दिया मैंने। अब इसका बोल्ट लगाए आप। जिसका बोल्ट खोला है नीचे से, ये बोल्ट आप वापस लगाएं, इसको टाइट करें। तो ये इसका मैंने बोल्ट जो है वो मैंने टाइट कर दिया है। बोल्ट भी टाइट कर दिया और फिल्टर भी टाइट कर दिया है। उसके बाद आपने गाड़ी को नीचे कर लेना, स्टैंड निकाल देना नीचे से, और गाड़ी को नीचे कर लेना और ऑयल भी निकाल लें नीचे से। अब इसमें ऑयल डालेंगे हम गाड़ी में। गाड़ी नीचे कर देनी है, उसके बाद आपने ऑयल डालना है। तो ये मैंने 1 लीटर डाला अब। और ये 2 लीटर। और ये 3 लीटर। और ये 4 लीटर डाल दिया मैंने पूरा। पूरा इसमें 4 लीटर डाल दें आप। उसके बाद 5 लीटर डालें आप। इसमें तकरीबन 5 लीटर ऑयल जो है वो डल जाता है। उसके बाद आपने इसका लगा के वो कवर ऊपर, तो गाड़ी को 1 मिनट के लिए स्टार्ट कर लेना है। ओके। उसके बाद आपने जो है इसका ऑयल चेक करना है।
पहले गेज निकाल लें, इसको साफ़ करें, उसके बाद फिर लगाएं गाड़ी में गेज। इसका जो है ना ऑयल लेवल जहाँ पे एफ़ लिखा होगा ना, डॉट बना होगा, वहाँ तक ऑयल आना चाहिए। वहाँ तक ऑयल आएगा तो समझ लें कि इसका ऑयल जो है वो पूरा है। अब चेक करते हैं। तो ये मैंने इसका ऑयल चेक किया है, तो ये एफ़ तक आ रहा है। जो ऊपर की तरफ डॉट है ना, वहाँ तक आना चाहिए। तो वहाँ तक आ गया तो समझ लें कि इसका ऑयल अब पूरा है। तो इस तरह जो आप बहुत इजीली चेंज कर सकते हैं इसका इंजन ऑयल और फिल्टर। ओके फ्रेंड्स, अगर वीडियो अच्छी लगे तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी करें और दुआओं में याद रखें। ओके, अल्लाह हाफिज़।